एक ऐसी फैक्ट्री यहाँ बनाए जाते हैं एक दिन में लाखों पटाखे। तो चलिए देखते हैं कि यह कैसे तैयार होते हैं। इन्हें बनाने की शुरुआत होती है पेपर के बड़े से रोल को एक मशीन में लगाने से, और इस मशीन का काम होता है इस पेपर को काट कर उनके छोटे बंडल बनाना। अब इन बंडल को एक और मशीन में लगा देते हैं जो कि पेपर को रोल करके बाहर गिराती जाती है, जिन्हें फिर ले जाकर एक और मशीन में डाल देते हैं, और ये मशीन इनको सीधा करके कुछ इस तरह से सेट कर देती है, जिन पर रबर लगाकर फिक्स कर देते हैं। लेकिन अभी इनका साइज बड़ा होता है, इसलिए इन्हें एक कट्टर से 2 हिस्सों में काट दिया जाता है और फिर इन्हें रोलर के बीच से गुजारा जाता है, जो कि इन पर गोंद लगाकर बेस तैयार कर देता है। इसके बाद में बारूद भरा जाता है और फिर बत्तियां लगाकर इस पर एक और व्हाइट पाउडर को डाल देते हैं, जो कि बत्तियों को चिपकाकर फिक्स कर देता है, और अब यह पटाखे बनकर तैयार